Welcome Home Remedies audience. Today I will tell you about treatment of hiccups. हिचकी का उपचार, हिचकी के इलाज। हिचकी क्या है? What is hiccups? हिचकी वह हवा जो कि गले से रुक रुक कर आवाज़ के साथ निकलती है उसको हिचकी बोलते हैं, यानी हिकअप्स बोलते हैं, यानी हिचकी कहते हैं। हिचकी के 6 इलाज, 6 ट्रीटमेंट्स फॉर हिकअप्स। हिचकी के 6 उपचार। इलाज नंबर 1, 2 लौंग मुंह में डालकर उनका रस चूसिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हिचकी फौरन बंद हो जाएगी। इलाज नंबर 2, थोड़ी सी हल्दी या थोड़ा सा जीरा पानी के साथ फाँक लीजिए। इलाज नंबर 3, मूली या गन्ने का रस पी लीजिए। इलाज नंबर 4, गाजर को पीसकर सूंघ लीजिए। इलाज नंबर 5, आम के दरख्त के पत्ते, मैंगो ट्री का लीव्स जलाकर धुनी ले लीजिए। इलाज नंबर 6, अगर बच्चा को बार बार हिचकी आ रही हो और खुद ब खुद बंद ना हो तो थोड़ा सा शहद चटा दीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हिचकी बंद हो जाएगी। पेज नंबर 59, द नेम ऑफ द बुक, घरेलू इलाज। कीप वॉचिंग माई वीडियोज़। I will come with my next video soon.